सो हेलो एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में आप अच्छा कीबोर्ड एंड यूएसबी हब दोनों अनबॉक्सिंग कर दिखाने वाले हैं। तो वुमेन अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है मेरा कीबोर्ड जो प्रोडक्ट कंपनी का है। अच्छा तो इसी को हम अनबॉक्सिंग कर दिखाने वाले हैं। और ये है यूएसबी हब जो इसको कनेक्ट करने में मदद करता है और इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। तो सिंपली इसको ओपन करते हैं। अच्छा, हमको सिखा रिया है। ओपन करते हैं इसको। तो ये मेरा है यूएसबी हब प्रोडक्ट कंपनी का है। तो इसमें पांच ऑप्शन देख सकते हैं। आपके 5 ऑप्शन लगाने के लिए। अच्छा, हमको सिखा रिया है। देख सकते हैं। अच्छा 5 नहीं 4 है। 3 इधर है और 1 इधर है, 4 है। और कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग कर दिखाएंगे। अच्छा इसको ओपन करते हैं। कुछ इस तरीका से यहाँ पे देख सकते हैं। अच्छा, हमको सिखा रिया है। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीका से कीबोर्ड। सिंपली इसको ओपन कर लिए हैं। और वो भी है, वो प्रोडक्ट कंपनी का है, बहुत अच्छा क्वालिटी है। और इसे हम कभी नहीं फोन में, इसको फोन में चलाने के लिए लिए हैं। बट दोस्तों इस प्रोडक्ट को मोबाइल में कैसे कनेक्ट किया जाता है उसका वीडियो हम डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट को परचेस करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप परचेस कर सकते हैं। तब तक तो आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।